बनवारी लाल के यहाँ से लाया मोटू पतलू का धमाल। ये है मोटू, ये है पतलू। बनवारी काका ने बताया इसमें बहुत सारे पैसे निकलते हैं। आइए फिर हम देखते हैं हमारे किस्मत में कितने पैसे निकलते हैं। लो फिर जल्दी से खोल लेते हैं मोटू पतलू का धमाल। ये देखिए 500। मेरी तो बल्ले बल्ले हो गई।